गदड़ी और एक गदड़ी वो रही। रोहित भाई कम पढ़ रहे हो तो एक हमारे यहाँ पर भी है, उसको और ले जाओ। क्या बोला सुल्तान? अरे कुछ नहीं भैया कुछ नहीं, मैं तो ये बोल रहा था कि टोचन आर्मी के न्यू हॉलैंड यहाँ पर आ जाओ, मेरे भैया को खींचने के लिए कम पड़ रहे हैं। हाँ सही बोला। क्या बोला सुल्तान? सुल्तान ये बुलडोजर तुझसे क्यों बोल रहा है? सुल्तान मंगल भावाना